हाय एवरीवन आमे आज बुलबार के आइछू गोटे सुंदर प्राकृतिक जगह के जार ना हूँ देवझरन जेनटा कि आपणकर एनएच संबलपुर देवगढ़ एनएच जेन अच्छे एनएच रो साइड रे आपणकर देखबार के पाइबे आमे पहुँची गलु न पहुँचिकी समस्ते एबे हमर सांग माने समस्ते मिसिकरी रंधा बड़ा स्टार्ट करदेलु न समस्त काम चली देखुन और पंडा बाबू पियाज लहसुन सब ठेसा ठुसी करुछन तापर इे देखुन आमर राजीव बाबू मेन कुक ताकू हेल्प करुछन कमला बाबू और राजेश भाई आईटा चिकेन पकोड़ा बनवार लगी जाऊे आ समस्ते एंजॉय करमा जीवन में केभे केभे निजर व्यस्तता भितर बुलिके बाहर के जीवार कथा समस्ते सांग माने मिसिकरी जदि कि फैमिली संगे आपण माने बुलिके जीवे माइंड टी रिलैक्स हेसी आईटा हमर देह लगी भी बहुत जरूरी है। बर्तमान आमर मटन रंधा चलीजे संतोष भाई ताके कषाकषि करुछन आज सुंदर मटन देइछे कलर तो बढ़िया आइछे खाइले जना पड़वा टेस्ट केनता আছে ठीक আছে चलो एबे आसुन देखमा हमर जे आबे जिनिस बनवाले जाउछे जहां ना सुंदर छी दीपावली देखे हम पूछम यानी सांग माने बसी तास करुछन बहुत अलगा जगह रू भी आछन वाटरफॉल भी बसिक किसी जन मजा नौछन प्राकृतिक परिवेश भरा एत सुंदर जगह आपण मैंने थरे आइले आ थरे निश्चित भाव में आसवा मन करबे तो ये जगह के निश्चित भाव में एंजॉय करके आसुन। देखुन आमे एबे खाना रेडी हो गलान आ भूख भी बहुत करलान एबे समस्ते खाना खाएमा आ समस्ते बसी गलेन आमर बुढ़ा बुढ़ी चलीछे आ समस्ते खाई फिर देखिके जिमा ऊपर के वाच टावर अच्छे वाच टावर आड़े बुली बुला आसमा काना अच्छे फिर देखमा।
ସେଇଟା ଆମେ ଏବେ ପହଞ୍ଚିଗଲା ୱାଚ୍ ଟାୱାର୍ ନେଇକେ। ଦେଖୁନ୍ ଉପରୁ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଝରଣା ଦୃଶ୍ୟ। ଆହୁରି ଇଆଡ଼ୁ ପାଣିଟା ଆସୁଛେ ଆଉ ତାହାନୁ ଆହୁରି ଉପରକେ ଆଉ ଟିକେ ଯାଇକି ଚଢ଼ିପାରମା। ଆଉ ଟିକେ ଖାଇଛେ ଆଉ ଟିକେ ଭିୟୁଟା ସୁନ୍ଦର ଲାଗ୍ବା। ବଣ ଜଙ୍ଗଲ ଘେରା କେତେ ସୁନ୍ଦର ପ୍ରାକୃତିକ ଦୃଶ୍ୟ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ପାଣି ଆସିକିରି ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଷ୍ଟକ୍ ରହୁଛେ। ବହୁତ ପାନ୍ ଅଛେ। ଖରାଦିନେ ବି ପାନ୍ ଅଟେନି। ଆଉ ଏଇଟା ପଥରର ମଝିରେ ଝରଣାଟା କୁଳୁକୁଳୁ ନାଦ କରିକିରି ସେ ବହି ଯାଉଛେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଜାଗା, ସୁନ୍ଦର ଦୃଶ୍ୟ। ଆପଣ ଝରଣା ପାଖକେ ବି ଉତରିକିରି ଯାଇପାରିବେ, ରାସ୍ତା ଅଛି। ଆଉ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଜାଗା, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଥରେ ଆସିକି ଦେଖ। राजेश भाई काना भावुच कि काना देखुच? Bye. Bye.